तो हेलो गाइज, ये है होंडा की तरफ से एनएलई होंडा SP125 का नियॉन कलर। इस बाइक में आपको फ्रंट में आपको फुली एलईडी सिस्टम देखने को मिल जाता है। आपको हाइलोजन इंडिकेटर देखने को मिल जाता है और पीछे आपको टेल लैंप आपको जो कि हाइलोजन में देखने को मिल जाता है। इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिल जाता है। इस बाइक में आपको 65 का एम्पीयर का माइलेज भी देखने को मिल जाता है। इस बाइक का आपको ऑन रोड प्राइस पड़ जाएगा 1,12,200 रुपये। बाइक कैसी लगे? बाइक अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाइक दिखने में बहुत ही बढ़िया, बहुत ही एग्रेसिव लगती है, जो कि पूरी स्पोर्ट लुक का फील देती है भाई।